हाय दोस्तों, मैं हूं श्यामू और आप देख रहे हो उल्फ टेक। आज का आपके लिए लाया हूं एक फैन जिसका स्विच काम नहीं करता। देखो, 1 नंबर काम करते हैं लेकिन 2 नंबर भी काम करता है, लेकिन क्या होता है 3 नंबर काम नहीं करते। फिर देखिए 2 नंबर काम करते हैं लेकिन 3 नंबर काम नहीं करते हैं। तो चलिए, आज का आपके लिए वीडियो है, इसको रिपेयर करेंगे, देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। तो लेट्स स्टार्ट।
What we do here is go back. Thank you.